एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल इरा एंड मॉमी। आई होप यू गाइस आर डूइंग वेरी गुड। तो आज का मेरा वीडियो है कुछ ऐसे होम रेमेडीज जो इस वेदर चेंज में हमारे बच्चों को होने वाले इन्फेक्शन, कफ एंड कोल्ड से बचाएगा। ये ऐसा मौसम है जो फ्लू एंड वायरस होने के चांसेस सबसे ज्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि मौसम कभी ठंडा होता है कभी गर्म होता है, और ऐसे में बच्चे भी सॉक्स या स्वेटर हमेशा पहने रखने में बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करते हैं। कुछ ऐसे होम रेमेडीज का यूज करें जो हमारे बच्चों को होने वाले कफ एंड कोल्ड से बचाएगा, उसे ठीक करेगा और साथ ही उनकी इम्यूनिटी को भी इंक्रीज करेगा, ताकि ये कफ एंड कोल्ड या वायरस या इन्फेक्शन वाला प्रॉब्लम हो ही ना। तो ये रेमेडीज एटलीस्ट 1 वीक तक कंटिन्यू ट्राई करना है, और आप देखेंगे कि दिन में सिर्फ 2 डोज देने के साथ ही बच्चों के रनी नोज में या कफ में बहुत ज्यादा फर्क दिखेगा। तो ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, और प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि ऐसे ही अच्छे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेके आती रहूं। और हाँ, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो तुरंत जाके करिए, ताकि जो भी मैं अच्छे वीडियोस लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास फट से आ जाए। तो आज के लिए इतना ही। मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर गाइस, बाय बाय। टिल वी मीट इन आवर नेक्स्ट वीडियो।